गाइस मैं आज जो आपको व्यू दिखाना चाहता था वो मैं स्टार्ट करता हूँ। ये देखो यहाँ पे पूरा का पूरा व्यू। यहाँ पे मंदिर है, पत्थर है, पहाड़ है और बहुत सारी चीज़ें भी हैं यहाँ पे। अब जाएंगे आगे आगे जाएंगे फिर अभी चले जाएंगे वहाँ का भी आपको दिखाऊंगा। बाय। जय जिनेंद्र।